हेलो फ्रेंड्स एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। सो जैसे कि आप देख सकते हैं ये पार्सल मैंने मंगवाया था फ्लिपकार्ट की तरफ से और इसके अंदर है हमारा बोट रॉकर्स का ब्लूटूथ हेडसेट। तो जैसे कि आप देख सकते हैं ये चारों तरफ से एकदम सील्ड है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा अनबॉक्सिंग वीडियो। सो फ्रेंड्स मैं इसको कब से ख़रीदने की कोशिश कर रहा था क्योंकि मेरे पास जो ब्लूटूथ वाला एक भी हेडसेट नहीं था, तो मैं नॉर्मल रेगुलर वाला ईयरफोन ही यूज़ कर रहा था। मगर अभी मुझे ये ऑफ़र में मिल गया सेल के दौरान, तो मैंने इसको परचेज़ कर लिया। तो फ्रेंड्स मुझे इसके लिए ओनली 999 यानी कि 1000 रुपीज़ पे करना पड़ा, जो कि एक बहुत ही अच्छा डील था इस फ्लिपकार्ट की सेल के दौरान। तो पहले हम इसको अनबॉक्सिंग कर लेते हैं और इसका कलर वेरिएंट वगैरह सब कुछ मैं आपको डिटेल्स में दिखा दूँगा। सो फ्रेंड्स ये रहा हमारा ब्लूटूथ रॉकर्स का ब्रांड न्यू हेडसेट। तो ये रहा इसका परचेस बिल और इस पर आप प्राइस भी देख सकते हैं जो कि मेंशन है 999। मैं थोड़ा जूम करके दिखा देता हूँ। तो इस पर मेरा एड्रेस वगैरह है, तो इसको साइड में रखते हैं। तो फ्रेंड्स ये रहा हमारा ब्रांड न्यू हेडसेट और आप जैसे कि देख सकते हैं ये नियॉन वेरिएंट में है। तो पहले इसको खोलते हैं और देखते हैं हमें इसके अंदर और क्या क्या देखने के लिए मिलता है। तो फ्रेंड्स इसको खोलने से पहले हम देख लेते हैं इसमें हमें क्या क्या स्पेसिफिकेशन वगैरह देखने मिल जाएगा। तो इसमें हमें सीबी नॉइस कैंसिलेशन, ऑडियो टेक्नोलॉजी, कनेक्ट्स 2 डिवाइसेस साइमल्टेनियसली, 10 mm डायनामिक ड्राइवर्स, मैग्नेटिक लॉक, प्लेबैक एटलीस्ट 6 आवर तक का मिल जाएगा। तो इधर आप देख सकते हैं ब्लूटूथ वर्जन जो है 4.1 है और इधर आप देख सकते हैं फ्यूल्ड बाय पैशन है और कार्तिक आर्यन जी का सिग्नेचर भी हमें इस पर देखने मिल जाएगा। तो फ्रंट की तरफ में आप देख सकते हैं इस पर इसका मॉडल और बारकोड के साथ हमें देखने के लिए मिल जाएगा और ऊपर की तरफ बोर्ड का ब्रांडिंग भी हमें देखने के लिए मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स चलिए अब मैं दूसरे साइड भी आपको दिखा देता हूं। तो इस तरह आप देख सकते हैं बोर्ड का ब्रांडिंग है और इस तरफ आप देख सकते हैं बोर्ड का फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर वगैरह का डिटेल्स भी हमें दिखा दिया जाता है। तो आप नीचे देख सकते हैं इसका प्राइस भी मेंशन है जो कि है 2990। तो चलिए फ्रेंड्स अभी इसको अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। सो इस बार फ्लिपकार्ट ने जो पैकेजिंग के साथ हमें भेजा तो बहुत ही अच्छा था। तो आप देख सकते हैं जैसे कि ये बॉक्स एकदम अच्छा है। तो फ्रेंड्स ये रहा हमारा ब्रांड न्यू बोट रॉकर्स का हेडसेट। तो आप देख सकते हैं इसमें हमें पाउच में कुछ देखने के लिए मिल जाएगा। तो अभी इस पाउच को रखते हैं हम साइड में और देखते हैं हमें इसके अंदर कुछ और देखने के लिए मिलता है या फिर नहीं। तो ये बस इसमें हेडसेट ही है। तो पहले हेडसेट को निकाल के देखते हैं कि इसका क्वालिटी जो है कैसा है। इसका जो बिल्ड क्वालिटी है वो बहुत ही अच्छा है क्योंकि ये हार्ड प्लास्टिक नहीं है, तो ये बहुत ही फ्लेक्सिबल है और यूज़ करने के लिए बहुत ही कंफर्टेबल भी है। सो यहाँ पे हमें राइट साइड में 3 बटन देखने के लिए मिल जाएगा और लेफ्ट साइड में सिर्फ बोर्ड का ब्रांडिंग ही देखने के लिए मिलेगा। यानी कि इसमें हम जो भी फंक्शन वगैरह करेंगे राइट साइड से करेंगे। तो इधर आप देख सकते हैं दोनों ही ईयरफोन में बोर्ड का ब्रांडिंग है। तो इन दोनों के पीछे हमें मैग्नेट मिल जाएगा जो कि लॉक का काम करेगा। तो इस पाउच में आप देख सकते हैं ये हमें USB केबल मिल जाता है जो कि टाइप C का है। तो इसमें हम अडाप्टर के साथ इसको चार्ज भी कर सकते हैं। तो हम इसको देखते हैं पहले कहाँ से हम चार्ज कर सकते हैं। तो ये जो है कवर्ड है एक रबर ग्रिप के हेल्प से। तो इसको हम ऐसे ही चार्ज कर सकते हैं। तो इसको पहले हम बंद कर लेते हैं और देखते हैं पाउच में हमें और क्या क्या देखने के लिए मिलता है। तो पहले इस केबल को रखते हैं हम साइड में। तो एक और पाउच हमें देखने के लिए मिल जाता है जिसमें हमें और 2 पेयर के रबर ग्रिप मिल जाता है जिसके हेल्प से हम आसानी से सुन पाएंगे। तो आप देख सकते हैं छोटा बड़ा दोनों साइज़ का हमें मिल जाता है देखने के लिए। और एक पेयर जो है इसमें ऑलरेडी लगा हुआ है, यानी कि हमें 3 वेरिएंट मिल जाएगा इसमें। तो इसके अंदर और हमें कुछ मैनुअल बुक्स वगैरह मिल जाएगा। तो इधर आप देख सकते हैं जो कि बड़े बड़े सेलिब्रिटीज़ है जो कि इस ब्रांड का एम्बेसडर वगैरह है। तो इन लोगों का ऐड हमें इन लोगों के प्रोडक्ट के साथ ही देखने के लिए मिल जाएगा। तो CS के भी इसका सपोर्टर है क्योंकि मैं एक CS के फ़ैन हूँ, तो ये मेरे लिए बहुत ही अच्छा बात है।
और यहाँ पे CSK के साथ साथ आप ये भी देख सकते हैं मुंबई इंडियंस का भी हमें देखने के लिए मिल जाता है ब्रांडिंग। तो पहले हम इसको फोल्ड करके रखते हैं साइड में और देखते हैं हमें इसके साथ साथ और क्या देखने के लिए मिलता है। तो फ्रेंड्स ये रहा इसका मैनुअल बुक। तो इसके हेल्प से आप देख सकते हैं कि हम इसको कैसे यूज़ कर सकते हैं अगर इसके बारे में आपको थोड़ा सा भी नॉलेज नहीं है। मगर ये मेरे लगभग 3-4 दोस्त के पास है, तो इसको ऑपरेट करना मैं जानता हूँ थोड़ा बहुत, तो ये मेरे किसी काम का भी नहीं है। तो इसको हम रखते हैं पहले साइड में। और इसके साथ ये रहा हमारा 1 ईयर का वारंटी कार्ड, और साइड में हमें बारकोड भी मिल सकता है। तो इसके हेल्प से आप बारकोड के थ्रू भी इसका डिटेल्स भी आप देख सकते हैं। तो अभी मैं आपको इसके थ्रू कुछ सुनाना चाहूँगा कि इसका जो साउंड क्वालिटी है वो कैसा है। तो चलिए पहले सुनते हैं। सो फ्रेंड्स, अभी मैं आपको दिखाऊंगा कि इस बोट रॉकर्स ईयरफोन को हम मोबाइल के साथ कैसे पेयर अप कर सकते हैं। तो पहले मैं इसमें आपको जी थोड़ा फंक्शन वगैरह आपको दिखा दूंगा। तो पहले आप देख सकते हैं प्लस का बटन है जो कि वॉल्यूम बढ़ाने का यानी वॉल्यूम अप का बटन है, और ये बीच वाला जो है इसको ऑन ऑफ करने के लिए है, या फिर आप इसमें पॉज और कॉल रिसीव वगैरह भी कर सकते हैं। और ये नीचे वाला जो माइनस का दिख रहा है बटन, इसमें हम वॉल्यूम कम कर सकते हैं। तो पहले हम इसको ऑन करेंगे। ऑन करने के लिए पहले इस बीच वाला बटन को थोड़ी देर के लिए हमें प्रेस करके रखना होगा। सो अभी मैं इसको ऑन कर रहा हूँ। तो फ्रेंड्स देख रहे हैं ये ब्लू लाइट ब्लिंक हो रहा है, इसका मतलब ये है कि ये ऑन हो रहा है। तो अभी आप देख सकते हैं ब्लू और रेड जो है बारी बारी करके दोनों ब्लिंक हो रहे हैं, इसका मतलब ये पेयर अप होने के लिए अभी रेडी है। तो फ्रेंड्स पहले हम मोबाइल में ब्लूटूथ ऑन कर लेते हैं पहले। तो पहले हम ब्लूटूथ ऑन कर लेते हैं। तो ये हमारा ब्लूटूथ ऑन हो गया। तो इधर आप देख सकते हैं बोट रॉकर्स। तो इधर आप देख सकते हैं ये कनेक्टेड जो कि शो कर रहा है, और इसमें आप बैटरी परसेंटेज भी देख सकते हैं। ये जो है मैंने इसको अभी अभी अनबॉक्सिंग किया है, फिर भी इसका जो चार्ज है वो एकदम फुल है। तो पहले मैं इसमें एक म्यूजिक प्ले करके आपको दिखाना चाहूँगा कि ये कैसे वर्क करता है। तो पहले हम इसमें सर्च करेंगे। तो फ्रेंड्स अभी ये जो सॉन्ग है वो प्ले हो गया है। तो मैं अभी आपके सामने इसका जो वॉल्यूम है वो ऑफ कर लेता हूँ। तो फ्रेंड्स ये आप सुन सकते हैं थोड़ा बहुत साउंड। तो मैं कोशिश करूँगा कि इसमें जो है वो भी वॉल्यूम ऑफ हो जाए। तो आप सुन सकते हैं इसमें जो वॉल्यूम मैंने ऑफ कर लिया है, मतलब हाई है अभी। तो इसमें आप सुन सकते हैं। तो इसके बाद मैं भी सुनूंगा और देखूंगा कि कैसा ये सुनाई देता है। तो जैसे कि आप सुन सकते हैं इसमें बीट वगैरह बहुत ही अच्छे से सुनाई देता है। तो अभी हम इसको कंपेयर करने के लिए एक दूसरा नॉर्मल ईयरफोन से आपको सुनाऊंगा कि उसमें और इसमें क्या हमें देखने के लिए मिलेगा डिफरेंस वगैरह। तो फ्रेंड्स अभी हम इसको ऑफ़ कर लेंगे। तो ऑफ़ करने के लिए वही सेम प्रोसीजर है। ये जो बीच वाला बटन आप देख रहे हैं इसी को प्रेस करके रखना होगा। तो इधर आप देख सकते हैं जो लाइट ब्लिंक करेगा वो ऑफ हो जाएगा। तो मैं अभी प्रेस कर रहा हूँ। तो इधर आप देख सकते हैं ब्लू लाइट ब्लिंक हो रहा है और ये ब्लिंक होना बंद हो गया है। इसका मतलब यही है कि ये ऑफ हो चुका है। तो अभी के लिए इसको साइड में रखते हैं। अब दूसरा ईयरफोन जो है मैं आपको दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स ये रहा हमारा दूसरा ईयरफोन जो कि है वीवो का। वीवो का मतलब फ्रेंड्स ये यही इसी फ़ोन का है, क्योंकि ये जो फ़ोन है वीवो V11 है। तो इसमें हम प्लग इन कर लेते हैं, जो कि बहुत ही सिंपल प्रोसीजर है। तो अभी हम इसमें वॉल्यूम ऑफ कर लेते हैं। अभी प्ले करके आपको सुनाता हूँ। तो फ्रेंड्स जैसे कि आप सुन सकते हैं इसमें भी हमें साउंड वैसे ही सुनाई देता है, मगर इसमें जो साउंड का क्वालिटी है यानी कि बीट्स का जो अप एंड डाउन होने का जो क्वालिटी है इसमें इतना अच्छा हमें सुनाई नहीं देगा, क्योंकि ये जो है थोड़ा सस्ता ईयरफोन है। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही। तो यही था बस आज का बोट रॉकर्स का अनबॉक्सिंग वीडियो। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन
बाय बाय एंड सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो।